बेटा तू कहाँ जा रहा है? आपको उससे क्या मतलब? बेटा मेरा सर दुख रहा है, जरा दवा देना। माँ, आपके फालतू कामों के लिए मेरे पास टाइम नहीं है। मैं जा रहा हूँ अपने दोस्तों के साथ खेलने के लिए, मुझे डिस्टर्ब मत कीजिए। अरे मम्मी, आपका तबीयत खराब है ना, दीजिए मैं झाड़ू लगाती हूँ। जाइए अब जाके आराम कीजिए, जाइए जाइए। मम्मी ये लीजिए, खा लीजिए। रुकिए मैं आपको खिला देती हूँ। रंग तेरी रीत का, रंग तेरी प्रीत का। मम्मी आपका सर दर्द हो रहा है? हाँ बेटा। आइए मैं दवा देती हूँ। जब जब मुझ पे उठा सवाल। लोग सही बोलते हैं, माँ बाप का दर्द बेटों से ज्यादा बेटियां समझती है। और अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब दोनों कर देना।